दोस्तों आपको बेस सुन भी रहा हूँ। ये दोस्तों बहुत ही कमाल का बन चुका है। ये आपको देखने में अजीब लग रहा होगा दोस्तों, ये बिल्कुल जुगाड़ है। ये देखिए, हम बेस कम कर देते हैं। ये पूरा बेस कम हो चुका है और ये बेस, ये देखिए, ये बेस। राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम है दीनू और आप देख रहे हैं दोस्तों विधि टेक्निकल। तो आप ये देख सकते हैं दोस्तों कि हमने बनाया क्या है। ये एक टूटा फूटा होम थिएटर है दोस्तों। ये देखिए, इंटेक्स का होम थिएटर दोस्तों, ये नाम लिखा हुआ है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होम थिएटर है जिसे हम घर में यूज़ करते थे दोस्तों। ये बिल्कुल फेंकने के लायक हो चुका था क्योंकि इसका जो आगे का जो हिस्सा होता है दोस्तों, जिसमें वॉल्यूम और बेस कंट्रोलर लगा होता है और पेन ड्राइव लगाने का, बिल्कुल सब कुछ टूट चुका था। इसको हम, मेरे घर वाले, हम नहीं, मैं नहीं, मेरे घर वाले फेंकने वाले थे, कबाड़ में देने वाले थे। मैंने इसे, ये देखिए, मैंने इसे क्या बनाया है, छोटा सा हीटसिंक में दोस्तों हमने वॉल्यूम कंट्रोलर, बेस कंट्रोलर लगाया है और ये बिल्कुल चालू हो चुका है दोस्तों, रेडी हो चुका है ये, आप ये देख सकते हैं। और इसमें दोस्तों ये नॉर्मल किट है, इसमें ब्लूटूथ नहीं है, इसमें हम ब्लूटूथ भी फिटिंग करेंगे और कहाँ करेंगे, कैसे करेंगे दोस्तों, हम आपको बताएंगे। यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा यदि पसंद आए तो, और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं, उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये बनाया हूँ जो आपको पसंद आएगा और ज़रूर कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों। मैं आपको पूरा डिटेल देता हूँ और ये देखिए, बड़े ध्यान से आप देखिए, इसमें 10K का मैंने दोस्तों वॉल्यूम का कंट्रोलर लगाया है और आप ये जैक देख सकते हैं। मैं सबका डिटेल आपको देता हूँ दोस्तों। ये देखिए, बहुत ही बारीकी से मैंने इस पर काम किया है। ये देखिए, मैंने इसमें सॉकेट लगाया है, सॉकेट था ताकि सॉकेट को दोस्तों काटना ना पड़े, इसलिए आप ये देख सकते हैं। ये जो आपको बीच का हिस्सा दिख रहा होगा दोस्तों, ये देखिए, ये जो बीच का लाल और ब्लैक वायर वॉल्यूम का, ये दोनों दोस्तों आपको ये किट दिख रहा होगा, ऑडियो किट, सॉरी ऑडियो किट नहीं, इसे अब आप समझ गए होंगे, FM किट, जिसे पेन ड्राइव चलता है ये, इसमें हमने दोस्तों लगाया है। और अभी देख सकते हैं ये रेड कलर का वायर है, ब्लैक का वायर, ऑडियो फिटिंग है। और ये जो नीला वाला वायर दिख रहा है दोस्तों आपको, ये जो नीला वाला, ये देखिए, ये हिस्सा भट्टा और नीला कलर का, ये देखिए दोस्तों, ये वाला जो, ये गया है दोस्तों मदरबोर्ड पे, होम थिएटर किट का जो मदरबोर्ड है दोस्तों, ऑडियो इनपुट उसमें गया है। और ये आपको दिख रहा होगा बंधन पीला और हरा, ये दोस्तों गया है आपके बेस कंट्रोलर में। तो मैंने यहाँ भी जैक का इस्तेमाल किया है दोस्तों। देखिए, मैंने हरा वायर को ग्राउंड दिया है, मैंने हरा वायर को ग्राउंड इसमें कर दिया है दोस्तों। 5 वोल्ट का रेगुलेटर IC हम लगाया है 7805 का, ये देखिए यहाँ हमने टाइट किया है 7805 को दोस्तों, हमने हीट सिंक से टाइट किया है। और ये वाला जो आपको वायर दिख रहा होगा दोस्तों, इसमें DC 17 वोल्ट आ रहा है दोस्तों मदरबोर्ड से, इसी को हमने पिन नंबर 1 पर 7805 के हमने दिया है ताकि, और हमने यहाँ डायोड लगा दिया है जिससे वोल्टेज थोड़ा सा डाउन हो गया है, 4-4.5 वोल्ट हो चुका है। और ये हमने 5 वोल्ट प्लस पर इसे सोल्डरिंग किया है। देखिए, बीच में डायोड हमने लगा दिया है दोस्तों 207 नंबर का। और यहाँ हमने ग्राउंड दिया है दोस्तों, वॉल्यूम पे देखिए यहाँ पर दिया है, और हमने वॉल्यूम में भी बॉडी में ग्राउंड दे दिया है, आप ये देख सकते हैं। ये जो हिल रहा है दोस्तों, इसे हम चिपका देंगे ग्लू से, उसके बाद बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। और इसे हम दोस्तों चिपकाने के बाद कुछ इस तरह से, देखिए कुछ इस तरह से यहाँ हम ऐसा फिटिंग कर देंगे ताकि अच्छे से काम करें। और इसके ट्यूटर के लिए दोस्तों हमारे पास एक 20 वाट 4 ओम का एक बेस का स्पीकर है, उसे हम इसके साउंड के लिए इस्तेमाल करेंगे। सेम साइज़ का दोस्तों इसके अंदर लगा हुआ है, आप ये देखिए, यहाँ सॉकेट में दोस्तों ये जो जैक दिया है इसमें जंक लग चुका है, लेकिन दोस्तों अभी काम चल रहा है, तो चलिए हम इसे ऑन करके देखते हैं। ये देखिए, ऑन हो चुका है ये देखिए दोस्तों, ये बेस दोस्तों यहाँ से, ये दोस्तों आपको बेस सुन भी रहा हूँ। ये दोस्तों बहुत ही कमाल का बन चुका है। ये आपको देखने में अजीब लग रहा होगा दोस्तों, ये बिल्कुल जुगाड़ है ये देखिए, हम बेस कम कर देते हैं, ये पूरा बेस कम हो चुका है और ये बेस, ये देखिए, ये बेस वॉल्यूम का दोस्तों, ये देखिए दोस्तों पूरा कम हो चुका है ये। इसे हम फिर एक बार बढ़ाते हैं, ये देखिए, तो दोस्तों इस
किट को हम यहाँ बढ़िया से फिटिंग करेंगे। देखिए यहाँ फिटिंग करेंगे। चलिए दोस्तों करते हैं इसे फिटिंग। अब इसे दोस्तों हम वॉल्यूम में लगाएंगे ताकि हम इस तरह वॉल्यूम कंट्रोलर को घुमा सकें। इसका कैप नहीं दोस्तों, इसलिए हम इसे इस्तेमाल कर रहे हैं। ये बिल्कुल कैप की तरह काम करेगा। ये देखिए हमने इसे सोल्डरिंग से गला दिया है। अब ये देखिए बस अब 1-2 मिनट दोस्तों ये सूख जाएगा अच्छे से। तो दोस्तों ये देखिए वॉल्यूम कंट्रोल के लिए हमने बटन की जगह, कवर की जगह दोस्तों हमने इसे फिट कर दिया है। ये देखिए बढ़िया से काम कर रहा है। और यहाँ दोस्तों यहाँ थोड़ा चिपक चुका है, इसे हम ब्लेड में से काट देंगे। और अब इसमें दोस्तों रिमोट भी काम करेगा। और स्विच के लिए दोस्तों हमें मेन स्विच का ज़रूरत पड़ेगा दोस्तों। हमें मोड बटन के लिए, मोड स्विच के लिए हमें एक यहाँ माइक्रो स्विच लगाएंगे। ये भी इस बीच में, ये देखिए हम बताते हैं आपको दोस्तों। ये यहाँ हम एक माइक्रो स्विच फिट करेंगे। और माइक्रो स्विच दोस्तों हमारे पास है, ये देखिए हमारे पास एक माइक्रो स्विच है दोस्तों। ये देखिए ये माइक्रो स्विच है लाल कलर का छोटा सा। इसे को हम यहाँ फिटिंग करेंगे। ये देखिए दोस्तों हमने इस माइक्रो स्विच को एक जोड़ा यहाँ दोस्तों एम लिखा है उसमें मोड पर, और एक एजी पर ब्लैक और रेड कलर के, तो बीच में दोस्तों ग्राउंड है उस पर हमने जोड़ दिया है। और हम इसे ऑन करके करेंगे और आप देखिएगा दोस्तों कि किस तरह से ये काम करता है। ये देखिए लगा है रेडियो इसमें। ये देखिए ये हम इसे कम कर देते हैं। और ये देखिए ये कम हो गया। और इसे हम दबाते हैं दोस्तों। देखिए ये ऑक्स लग चुका है। ये देखिए AUX ऑक्स। और फिर एक बार दबाएंगे। ये देखिए ये रेडियो बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है दोस्तों स्विच। और हमें दोस्तों इसमें ब्लूटूथ भी फिट करना है। तो चलिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं ब्लूटूथ किस तरह से फिट करना है। और ब्लूटूथ को दोस्तों हमें 5 वोल्ट भी देना है, सप्लाई देना है। तो चलिए इसे हम फिट करते हैं और अच्छा ब्लूटूथ फिटिंग करते हैं दोस्तों। ब्लूटूथ यहाँ अंदर में हम ये देखिए यहाँ अंदर में डाल देंगे ताकि ब्लूटूथ किसी को दिखेगा नहीं और काम अच्छे से करेगा दोस्तों। दोस्तों हमारे पास ये देखिए एक पुराना ब्लूटूथ डिवाइस था, इसी को हम इसमें फिटिंग करेंगे। अब ये देख सकते हैं दोस्तों सोल्डरिंग का निशान है इस पहले से। ये यूज़ वाला है, अब बहुत ही अच्छे से काम करता है दोस्तों। तो इसी को दोस्तों हम फिटिंग करेंगे इसमें। देखिए तो चलिए दोस्तों दोस्तों आप ये जो किट देख रहे हैं इसको कहाँ फिट करना है हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों ये जो आपको ऑक्स दिख रहा होगा, यदि हम ऑक्स लगाते हैं तो ये वाला सेक्शन काम करता है दोस्तों। आपको दिख रहा होगा L इन और R इन। यही दोस्तों हमें ब्लूटूथ का जो ऑडियो इनपुट है दोस्तों, ये देखिए ये जो ऑडियो इनपुट आपको दिख रहा होगा, सॉरी ऑडियो आउटपुट दिख रहा होगा R और L आउट, इसी को दोस्तों हमें यहाँ सोल्डरिंग करना है। और हम ये देखिए हमने डायोड का जो टांग होता है दोस्तों उसे हमें यहाँ सोल्डरिंग करेंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए हमने पेस्ट लगा लिया है और इसी को हम दोस्तों बहुत ही अच्छे से यहाँ सोल्डरिंग करेंगे। पहले आपको बढ़िया से यहाँ पेस्ट लगाना है ताकि काम में बढ़िया करे। और ये देखिए दोस्तों ये सोल्डरिंग हो चुका है और दिखने में बहुत प्यारा लग रहा है दोस्तों, बहुत अच्छा लग रहा है ये देखिए। इसे हमें कुछ अच्छे से इसे यहाँ रखना है। ये दोस्तों एक दूसरे से टच नहीं होना चाहिए, नहीं तो कुछ परेशानी शॉर्टिंग का प्रॉब्लम आ सकता है। ये देखिए और 5 वोल्ट दोस्तों आपको पता है कहाँ से देना है, किस तरह देना है। आप 5 वोल्ट दे सकते हैं। तो चलिए इसे हम दोस्तों पहले अच्छे से इसे हम फिटिंग कर देते हैं। ये देखिए और थोड़ा सा टेढ़ा हो रहा था, लेकिन दोस्तों ये एक दूसरे से टच नहीं होना चाहिए। और हम इसे देते हैं दोस्तों 5 वोल्ट। ये नीला कलर का जो तार दिख रहा है दोस्तों 5 वोल्ट का है। 5 वोल्ट हम तो यहाँ से दे सकते हैं या फिर हम यहाँ से दे सकते हैं। फिर दोस्तों हम इसे नीचे से हम इस तार को निकालेंगे कुछ इस तरह से, ताकि हम यदि सोल्डरिंग करते हैं तो तार दिखना नहीं चाहिए, अच्छा नहीं लगेगा इसलिए।
इसे हम लोग यही सोल्डरिंग कर देते हैं। चलिए तार को हम कहीं और से, ये देखिए यहाँ सोल्डरिंग हो चुका है। तार को हम दोस्तों यहाँ से लेते हैं, देखिए ये हम तार को यहाँ पीछे से हम, और ग्राउंड दोस्तों आप कहीं भी दे सकते हैं, ग्राउंड के लिए बहुत यहाँ जगह है। ये देखिए ग्राउंड हम यहाँ दे देते हैं पास में, ये ग्राउंड के लिए हम, ये देखिए दोस्तों ग्राउंड भी हमने दे दिया। अभी बिल्कुल दोस्तों ब्लूटूथ रेडी है, ये देखिए ब्लूटूथ भी काम करेगा। ये देखिए दोस्तों यहाँ ब्लूटूथ लग चुका है। यदि ऑक्स का हम बटन दबाएंगे, पहले एक बार हम चालू करते हैं दोस्तों। ये देखिए बेस, ये वॉल्यूम, ये देखिए और ये देखिए ये लग चुका है हमारा ब्लूटूथ। यदि हम सर्च करते हैं दोस्तों, हमारा काम करेगा। दोस्तों मेरे पास मोबाइल एक ही है, इसी से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, नहीं तो आपको मैं कनेक्ट करके दिखा देता। बस बिल्कुल दोस्तों आपको इसी प्रोसेस को फॉलो करना है। और ये बिल्कुल रेडी है, देखिए मैंने ग्लू से चिपका दिया है, थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा। और इसको दोस्तों हम चिपकाएंगे यहाँ इस बॉडी पे। हम यहाँ दोस्तों ग्लू चिपका देते हैं। यहाँ दोस्तों हमें कुछ इसका मात्रा ज़्यादा रखना है ताकि ये अच्छे से चिपके। तो हम इसे गर्म करके देखिए, अच्छे से हम यहाँ चिपकाएंगे इसको। अच्छे से गलाना है, इतना हिस्सा में गला देना है। यहाँ देखिए अब इसे हम चिपका देते हैं। ये देखिए बड़े सफाई से थोड़ा, अच्छे से चिपक चुका है ये। इस वायर को हम चिपका देते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ ग्लू चिपका दिया है, हमने यहाँ भी चिपका दिया दोस्तों तार के पास, आप ये देख सकते हैं। यहाँ भी चिपका दिए, यहाँ भी, मतलब दोस्तों जहाँ जहाँ ज़रूरत था वहाँ हमने चिपका दिया है ताकि तार निकल ना पाए। हमने यहाँ ये जो ब्लूटूथ फिटिंग दोस्तों यहाँ भी हमने चिपका दिया, थोड़ा सा ये सूख जाएगा। और इसमें दोस्तों पूरा बिल्कुल ऑल इन वन फंक्शन है इसमें ऑक्स, पेन ड्राइव तो अब लगा नहीं सकते दोस्तों, बाद में इसमें हम फिटिंग कर देंगे। लेकिन पेन ड्राइव ज़्यादा आजकल लोग इस्तेमाल नहीं करते दोस्तों, इसलिए हम इसमें पेन ड्राइव का सिस्टम नहीं दिया है। इसमें आप ब्लूटूथ सुन सकते हैं दोस्तों, रेडियो सुन सकते हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से बन चुका है। और ये वाला हिस्सा रहे ना रहे दोस्तों, यदि आपके पास टैलेंट है, दिमाग है दोस्तों, तो आप कबाड़ से भी साउंड सिस्टम बना सकते हैं। ये देखिए जैसे कि हमने बनाया, दिखने में अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन दोस्तों साउंड ज़बरदस्त है इसका, बहुत ही बेहतरीन साउंड है। ये देखिए ये देखिए दोस्तों ऑक्स, वॉल्यूम हम देते हैं दोस्तों थोड़ा इसमें। ये देखिए बेस, ये वॉल्यूम, ये देखिए दोस्तों
वीडियो यदि आपको पसंद आया दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आप सभी को राधे राधे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर दोस्तों। हरि बोल।